दोस्तों, आज मैं आपको गुजिया बनाने की विधि बता रही हूँ। गुजिया बनाने के लिए मैंने 250 ग्राम मैदा, 250 ग्राम शुगर पाउडर, जिसको आप बूरा भी ले सकते हैं, एक छोटा कप सूजी यानी कि रवा जिसको कहते हैं, एक बड़ा चम्मच घी, एक 250 ग्राम मावा या खोआ जिसको कहते हैं, सूखा नारियल का पाउडर, मैंने ये बादाम और काजू का पाउडर लिया है और किशमिश ली है। अब देखिए, पहले गुजिया बनाने के लिए सबसे पहले मैं उसका लिए आटा बना के तैयार करती हूँ। आटा बनाने के लिए, इसका आटा लगाने के लिए मैं इसमें 2 बड़ा चम्मच ऑयल डालूंगी। ये देखिए, इसको आटा बनाने के लिए हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। ऑयल जो है हमारा वो अच्छे से मैदा में मिक्स हो जाए। धीरे धीरे हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। जितना अच्छे से ये मिक्स होगा उतना ही अच्छे से क्रिस्पी गुजिया हमारी बनेगी। अगर ये ऐसे नहीं होता है तो हम इसको हाथ से भी अच्छे से मिक्स कर सकते हैं। जितना अच्छे से ये मिक्स होगा, ऑयल और मैदा अच्छे से मिक्स होगी, उतनी ही क्रिस्पी हमारी गुजिया बनेंगी। हम इसको तब तक मिक्स करेंगे जब तक कि देखिए ये ऐसे दोनों मिक्स आपस में ना हो जाए, ऐसा लगे कि ये दोनों आपस में मिक्स हो गए हैं। और ये देखिए, अच्छे से मेरा ऑयल और मैदा अच्छे से मिक्स हो गई और ये देखिए हाथ से हम ऐसे बंध रही है। अब इसमें हम धीरे धीरे पानी डालेंगे। पानी डाल के इसको आटा बनाएंगे। धीरे धीरे पानी डालेंगे ताकि पानी की मात्रा इसमें ज़्यादा ना हो जाए। आटा हम अपना टाइट ही बनाएंगे, टाइट ही गूंदेंगे। लूज गूंदने से गुजिया हमारी बनाने में चिपकेगी और वो क्रिस्पी नहीं बनेगी, इसीलिए हम धीरे धीरे पानी इसमें ऐड करते हैं। मेरा आटा गुजिया बनाने के लिए आटा गूंद के तैयार हो गया है। अब मैं इसको थोड़ी देर के लिए 10-15 मिनट के लिए इसको ढक के रख दूंगी ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। अब मैं आपको गुजिया के फिलर यानी भरने के लिए जो मसाला है वो बताऊंगी कैसे बनाते हैं। ये देखिए, पहले मैं इसमें कढ़ाई में घी डालूंगी। जो 1 बड़ा चम्मच घी लिया था वो ऐड करेंगे। फिर इसमें सूजी डालेंगे। सूजी यानी कि रवा डालेंगे। इसको अच्छे से घी में फ्राई करेंगे। इसको हमें ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, ब्राउन होने तक फ्राई नहीं करना है, बस 2 मिनट तक ही इसको अच्छे से घी में फ्राई करना है। मैं अपनी जो गैस है वो मीडियम फ्लो पर ही इसको फ्राई करूंगी 2 मिनट के लिए। अभी देखिए, ये सूजी है वो अच्छे से घी में फ्राई हो गई है और उसका कलर भी चेंज नहीं हुआ है। अब मैं इसमें जो मावा था, खोआ था हमारा, वो मिक्स करके इसी में फ्राई करूँगी। इस मावा को अच्छे से सूजी में मिक्स हो जाए तब तक हम इसको फ्राई करेंगे। 2 मिनट अच्छे से मिक्स करने के बाद
गैस ऑफ करने के बाद और 2 मिनट अच्छे से इसको मिक्स करने के बाद मैं इसमें अब ये शुगर पाउडर ऐड करूंगी। हम इसको तब तक अच्छे से मिलाएंगे तब तक जब तक कि ये सब एक हमारा मसाला अच्छे से मिक्स ना हो जाए। पर ध्यान रखिए, हम जो शुगर पाउडर है हमारा जो हमारा बूरा है उसको हम गैस बंद करने के बाद ही इसमें मिक्स करेंगे। ये देखिए हमारा शुगर पाउडर अच्छे से मिक्स हो गया है। अगर शुगर पाउडर मिक्स हो गया है तो धीरे धीरे इसको देखेंगे आप तो ये जो मसाले हैं उसमें हमारा गीला सा टेक्सचर आएगा। ये देखिए मावे की तरह, और बिल्कुल अच्छे से सारा मसाला मिक्स हो गया। अब ये गुजिया में भरने के लिए रेडी है। अब देखिए मसाला हमारा रेडी हो गया। अब जो मैंने आटा गूंद के रखा था गुजिया के लिए वो भी हमारा रेडी हो गया। अब मैं इसमें से गुजिया बनाने के लिए छोटे छोटे पीस कर लिए हैं। गुजिया बनाने के लिए हमें ज्यादा मोटी लोई या आटा लेने, इसको हम बेलेंगे। इसको पतला ही बेलेंगे हम, सावधानी से बेलेंगे ताकि ये हमारी पूरी जो रोटी है गुजिया की वो फटे नहीं। अगर ये फट जाएगी तो हमारा जो गुजिया का मसाला है वो भी उसे फ्राई करते समय ऑयल में निकल सकता है। ये देखिए इतना ट्रांसपेरेंट गुजिया के लिए हमने रोटी बेल ली है। अब ये मेरे पास गुजिया बनाने का गुजिया मेकर है, ये कहीं भी मार्केट में आपको आसानी से मिल जाएगा। इसको बनाने के लिए पहले हम ये करेंगे। रखने के बाद फिर जो हमारा मसाला हमने रेडी किया था उसको उसमें भरेंगे। हम इसको ज़्यादा ओवर नहीं भरेंगे, नहीं तो हमारा मसाला हमारा जो रोटी है गुजिया बनाने की उसको फाड़ देगा। इसलिए हम इसको इक्वल ही भरेंगे, ना ज़्यादा ना कम। अब इसको हम पानी लगाएंगे ताकि ये चिपक जाए, फिर ये आसानी से चिपक जाएगा। ये देखिए ये एक्स्ट्रा हमारा जो आटा है उसको हम हटा देंगे। तो देखिए हमारी गुजिया बन गई है।
गुजिया फ्राई करने के लिए मैंने ये ऑयल गरम करने के लिए रखा है। हम ऑयल उतना ही डालेंगे जिसमें कि हमारी गुजिया आसानी से डूब जाए। ज्यादा ऑयल नहीं रखेंगे और कम भी नहीं रखेंगे कि गुजिया अच्छे से फ्राई ना हो। और इधर देखिए ये गुजिया मेरी बनके रेडी हो गई है। अब मैं इसको फ्राई करूंगी। गुजिया फ्राई करने के लिए ऑयल हमेशा मीडियम फ्लेम पे ही गरम करेंगे। ये भी देखिए गुजिया अच्छे से ब्राउन हो गई है मेरी, अच्छे से फ्राई हो गई है। ऑयल को हम अच्छे से उसमें निकाल देंगे, कढ़ाई में ही निकाल देंगे। जी फ्रेंड्स, मेरी गुजिया बनके तैयार हो गई है। आप भी बनाइए और सबको खिलाइए।